দাদা ইউসুফের সমর্থনে এসে প্রচারে ঝড় তুললেন ভাই ইরফান পাঠান গতকাল বেলা দেড়টা নাগাদ কলকাতা থেকে এসে বহরমপুর ব্যারাক নামেন সেখানে দাদাকে জড়িয়ে আলিঙ্গন করেন পরে বেলডামার উদ্দেশ্যে রওনা দেন মোড় থেকে শুরু হয় রোড সেখানে একটি জনসভাও করেন পাঠান ভাইদের রোড শোতে জনসুনামি আছড়ে পড়ে দাদার প্রচারে এসে ভাই কি বলল শুনুন अब यहाँ पे जो मैंने माहौल देखा है जो भाई को प्यार देते हुए लोगों को देखा है अभी मैं रैली से आ रहा था भाई के साथ खड़ा हुआ था ये, ये जो प्यार मिला ये बहुत स्पेशल है ये हर किसी को मिलता नहीं है ये बड़ी खुशनसीबी की बात है कि इतना प्यार मिलता है और ऐसा लग रहा है कि आने वाले वक्त में भाई को और प्यार मिलेगा और जैसे ही और ज्यादा प्यार मिलेगा भाई उसको दुगना वापस करेगा मैं मेरे भाई को सपोर्ट करने आया हूँ मेरी बस यही दुआ है कि मेरा भाई अच्छा है यहाँ पे करे जीते और लोगों के लिए काम करें पिछले पचास दिन में भाई से मुश्किल से दो या तीन बार बात हुई होगी और उसमें भी यही बात हो रही है कि यहाँ पे लोग कितने प्यारे हैं यहाँ पे लोग क्या सोचते हैं कितना प्यार दे रहे हैं और कितना इमोशनल कर रहे हैं तो भाई एक ही सवाल करता है कि ये जो भरोसा जता रहे हैं लोग अभी उस पर खरा उतरना है और ये आसान काम होता नहीं है बड़ा मुश्किल काम होता है तो जो जिम्मेदारी जो प्यार की जिम्मेदारी अभी भाई के ऊपर है तो भाई पे उसका बोझ है और ये भाई बिल्कुल हर रोज जब एक कदम भी चल रहा है तो वो बोझ लेके चल रहा है और ये एक अच्छे इंसान की निशानी है क्योंकि ये कमाल का इंसान है इसका दिल सोने का है और उम्मीद यही है कि ये जो दिल है ना जो सोने का है वो लोगों को देखने का मौका मिले आने वाले वक्त में